bye तो मुचारिया होया पति तोरे रह माले नहीं पति पति जी तो ये शब्द सानु पर भी चौकड़ता है सर्दा सतगुरु साथ जागता है जुगो जुग कटल तारुतान श्री गुरु ग्रंथ जी दशा पदशाही ना भी जाग भी जो तो आजरा जुर चवत तक करते हैं पगती सानु इस शब्द राई समझा रहे हैं एक मालन है बाग में जाके फूल तोड़ देते हैं किस वास्ते कि मूर्ति के अगे भेटा करने हैं वो फूल भगत जी कहते हैं पाती तोड़े है, मालिनी पाती पाती जी हे मालिनी तू बाग में जाके एक एक पत्ता तोड़ रही है फूल तोड़ रही है डालिया तो नालों पत्तिया फूलों को तोड़ रही है मालन जिस पाहन को तो पाती तोड़ा सो पाहन भी जी

जागता मलन सद्गुता जागता तीन देव ब्रह्मपाती अभी तो मैं साजी कहते हैं ब्रह्मपाती मलन पत्याविच ब्रह्मा जी का वास है विष्ण दारी दारीया विच विष्णु सीता वास पूर्ण शंकर शिव जी का रूप है ब्रह्मपाती विष्ण दारी पूर्ण शंकर देव मालन तो क्या नहीं है तीन देव पर तत् तो है तीनों देत पत्तिया ब्रह्मांव पर सिखी तीन ज्योदे जागते देवत तू एक पत्थर की मूती अगे चढ़ाने लगी फिर कबीर सफर के हो गल समझाते हैं

कबीर तो साहब कह रहे हैं जे यह मूर्त साची है तो घड़ना है जो सच कुछ खाल वो मूर्ति सच्ची है तो जिन्हें इस मूर्ति को घड़िया जिन्हें इस पत्थर दे उ छाती के उत्ते पैर रखिया उस घड़ना है वो खा क्यों नहीं है फिर अगे कबीर साहब जी अगली पंक्ति सब समझा रहे हैं पात पीहत अर लाख पात कहते हैं चौल चावल पीहत दाल अर अते लापसी पाव एक पतला दलिया होता है ये राजस्थानी की डिश है राजस्थान में जिसको लापसी बोलते हैं हम पतला कड़ा कह लो जिस तरह मोटे आटे का बड़ा कल कल आता सार पाव बड़ी खस्ता पंजीरी तू दाल भी ले आई चावल भी ले आए लापसी भी बनाई खस्ता पंजीरी भी बनाई

उसने कृपा करके रख लिया है मैं ये सोची आ गई है कहो कबीर हम राम राखे कृपा कर हमारे मालिक मैं सोची पै गई है सतगुरु जागता है साढ़ा सतगुरु जागता है जुगो जुग अटल धन धन श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी प्रकट गुरु की देह जो प्रभु को मिल गोच है

my name